मैं मार्केट जाऊँ और वहाँ से प्लांट नहीं लाऊँ, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो मैं मार्केट से क्या-क्या प्लांट लाया देखो, ये मैंने स्टार फ्रूट लाया और एक तो ये हिबिस्कस लिया डबल पेटल की, और यहाँ पे मैंने ले लिया ये देखो ये फ्लावर्स का मुझे नाम पता नहीं, ये 3 वैरायटी का लिया मैंने। कलर ही बहुत स्वीट था इनका। और यहाँ पे मैंने एक रोज़ प्लांट लिया, इसका भी कलर बहुत अच्छा है। और 2 मैंने और एक हिबिस्कस लिया, यहाँ पे एक हिबिस्कस है ना, यहाँ पे एक हिबिस्कस लिया। तो ये सब प्लांट मैंने लाया बट पॉट नहीं खरीदा।